यदि आप सर्दी, खांसी और कफ से परेशान हैं तो इन घरेलू उपाय को अपनाकर सर्दी, खांसी और कफ को दूर कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में आइए जानते हैं ऐसे ही घरेलू उपाय के बारे में। सर्दी, खांसी और कफ होने के दौरान यदि शरीर में पानी की कमी रहेगी तो कफ आसानी से शरीर से बाहर नहीं निकलेगा। इसीलिए जब भी आपको सर्दी जुकाम हो तो पानी ज़्यादा मात्रा में ही पीना चाहिए। नींबू विटामिन सी का बहुत अच्छा स्रोत होता है, साथ ही इन्फ्लेमेशन को दूर करने का भी काम करता है। इस वजह से नींबू का उपयोग आप कई तरह के कफ को दूर करने में कर सकते हैं। यह गले को राहत देने का काम करता है। इसके लिए लेमन टी का इस्तेमाल भी फ़ायदेमंद रहता है। इसीलिए जब भी आपको सर्दी ज़ुकाम हो तो नींबू का उपयोग ज़रूर करें। शहद भी एंटीबैक्टीरियल गुणों से भरपूर होता है। ऑर्गेनिक शहद का इस्तेमाल करने से कफ की समस्या से जल्दी राहत मिल जाएगी। दरअसल शहद में एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं जो संक्रमण को दूर करने में बहुत ही ज़्यादा प्रभावी होता है। कफ की समस्या से राहत पाने के लिए दिन में 2 से 3 बार एक बड़ा चम्मच शहद लें। इसके अलावा रात को सोने से पहले भी शहद लेने से कफ की वजह से सांस लेने में जो परेशानी होती है वह नहीं होगी और आपको राहत मिलेगी। हल्दी भी खांसी में फ़ायदेमंद मानी जाती है। हल्दी में एंटीबैक्टीरियल और एंटी फंगल गुण होते हैं। यही वजह है कि हल्दी हमें कई तरह के रोगों से लड़ने की ताकत देती है। कफ दूर करने के लिए गुनगुने दूध में आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डालकर सेवन करें। इसके अलावा आप गर्म दूध में आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और काली मिर्च पाउडर मिलाकर भी पी सकते हैं। कफ को दूर करने के लिए अदरक और शहद का प्रयोग भी किया जा सकता है। 100 ग्राम अदरक को कूट ले, इसमें 2 से 3 चम्मच शहद मिला ले। इस पेस्ट को 2-2 चम्मच दिन में 2 बार ले सकते हैं। कफ की समस्या से आपको बहुत ही जल्द आराम मिलेगा। इसके अलावा अदरक को चूसने से भी कफ दूर हो सकता है। लहसुन में एंटीमाइक्रोबियल गुण होते हैं जो बैक्टीरिया और वायरस को मारने में मददगार होते हैं। इसी वजह से लहसुन खाने से कफ जल्दी से ठीक हो जाता है। इसीलिए कफ को कम करने के लिए आप कच्चा लहसुन खा सकते हैं, चाहे तो लहसुन को आंच पर भूनकर भी खा सकते हैं। और इस तरह इन घरेलू उपाय को आजमा कर आप सर्दी, खांसी और कफ से होने वाली परेशानियों को दूर कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें ताकि ये जानकारी आपके साथ सभी को मिल सके। इसी के साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली सेहत से संबंधित और भी जानकारियाँ आपको हमेशा मिलती रहे। धन्यवाद।